बैक टू ब्लॉग। आज हम दिखाएंगे आपको अपनी नानी के घर का बाहर का व्यू। देखो कितना सुंदर है भाई, देख सकते हो कितने सारे पेड़ हैं, हर जगह पेड़ ही पेड़ हैं। ठीक है, और दिखाता हूँ कि बारिश का भी मौसम हो रहा है। इधर देखो, मैं मतलब चारों तरफ देखोगे ना, चारों तरफ पेड़ ही पेड़ हैं। शहर में होते हैं क्या इतने पेड़? मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरे हिसाब से तो नहीं होते, क्योंकि वहाँ काट दिए जाते हैं घरों की वजह से। लेकिन हनुमान जी बाबा की भाई देख रहे हो। ठीक है, मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। बाय बाय।